आफ्टरनून दोस्तों, तो देख सकते हो रिंगट में पहुंच चुकी हूँ। यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ है। मेरे सासू माँ इसको क्या करिएगा? छोड़ दो किसी का ना किसी। अगर इसमें एड्रेस होता तो फोन भी करता कि भाई तेरा बैग देख ना मत लीजिए, चलेगा। तो देख सकते हो दोस्तों, मैं जा रही हूँ।